आइए बढ़ते हैं उत्तराखंड की खबर की तरफ। काशीपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भाजपा ने कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों पर जमकर हमला बोला। हम तो उन्हीं की सेवा कर रहे हैं। 26 सितंबर 1947 को जो प्रार्थना सभा हुई थी महात्मा गांधी की, मेरे पास रिकॉर्ड है सब। 26 सितंबर 1947 को पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू, अन्य सिख इत्यादि जो भी हैं, अगर वो यहाँ निवास नहीं करना चाहते हैं तो उस स्थिति में उन्हें नौकरी देना और उनके जीवन को सामान्य बनाना भारत सरकार का कर्तव्य है। जो कल जेएनयू में हुआ है उससे कांग्रेस समेत पूरे देश का विपक्ष बेनकाब हो गया है और सारे देश ने देख लिया है कि अव्यवस्था फैलाने वाला, लोगों में भ्रम पैदा करने वाला और केंद्र सरकार को गरियाने वाले लोग कौन हैं। खुलेआम जो लोग चिन्हित हुए हैं कल, सब स्तब्ध है। पूरे देश को धक्का लगा है कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। खुद लोग गलती कर रहे थे, खुद लोग अव्यवस्था फैला रहे थे, अराजकता फैला रहे थे और उसका दोष भारतीय जनता पार्टी को दे रहे थे। इससे ये बेनकाब हुए हैं। कांग्रेस बेनकाब हो गई है, पूरे देश का विपक्ष बेनकाब हो गया है।